10 साल खांसते हुए बताए आपने तो हमने बनाई एक औषधि कमल की। अच्छा गूगल पे सर्च कर लेना, कमल की पेड़, कमल की पत्तियों से खांसी चली जाती है। अच्छा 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 ठीक है। अच्छा 10 साल खांसते हुए बिताए आपने तो हमने बनाई एक औषधि कमल की। औषधि को थोड़ा सा असरदार करने को मात्रा बढ़ाई थोड़ी यमुना के जल की। तो यमुना के जल में थी थोड़ी सी कसर बाकी, मदरा की डोज भी बढ़ाई फिर हल्की। यमुना के जल में थी थोड़ी सी कसर बाकी, मदरा की डोज भी बढ़ाई फिर हल्की। और तैयार हो गई दवाई 5 साल में, तो खांसी ये पुरानी यारों बात हुई कल की।